कफ यानी कि खांसी। खांसी दो प्रकार के होते हैं, बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी। बलगम वाली खांसी में दिए जाने वाले कुछ मेडिसिन्स होते हैं, जिनमें से कुछ मेडिसिन्स एजिडाइस हो, एलमॉक्स 500 या क्लेबम 625, इन तीनों में से कोई एक टेबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद दिया जाता है। और ग्रिलिंटस बीएम, एस्कोरिल एलएस या कपलेट सिरप, इन तीनों में से कोई एक सिरप सुबह शाम 10 ml लिया जाता है। और मोंटीकोप या बिल्लासिवर एम टेबलेट में से कोई एक टेबलेट रात में लेने की सलाह दी जाती है। और आप गैस की कोई एक टेबलेट सुबह खाली पेट दे सकते हैं, जिसमें सारा डी, पैन पट्टी, पैन डी या कोई और गैस की टेबलेट आप ले सकते हैं।